Hello everyone. In this CBT lecture, we are going to start a new chapter, that is index number. देखिए, this chapter is very simple, but the thing is that you need to keep memorize all the formulas, like which method you are going to apply to construct the index number. ठीक है? So first of all, we need to know what is the basic, or you can say the fundamental, the logic behind for constructing index number. देखिए, index number होता क्या basically? See, like suppose if you want to purchase a particular product of rupees 100, the price of the particular product is 100. Now, if I ask to you, like if you want to purchase this same product after 10 years, then how much amount you need to pay for the same product, right? So what would you say? You will say, sir, that would be around, suppose 130, right? So ye aapne amount jo bhi bataya, ye amount kaise bataya? Because you have considered some basic points. Because you have considered the first major point, that is called इन्फ्लेशन. बिकॉज आपने कुछ पैरामीटर कुछ सेट किए होंगे अपने माइंड में, लाइक ठीक है ना, लाइक फर्स्ट पैरामीटर दैट इज इन्फ्लेशन. बिकॉज द इन्फ्लेशन रेट, सपोज इन इंडिया द टूडेज इन्फ्लेशन इज सपोज ऑन एंड अराउंड सपोज 6%, राइट? एंड अगर आप 6% के हिसाब से करते हो, सो वो 130 के आसपास हो जाता है, राइट? सो ऐसे ही और क्या फैक्टर हो सकते हैं? It might be suppose demand and supply of this particular product. भाई suppose अगर मान लीजिए ये product अगर highly demand होगा in future, in like after 10 years also, ठीक है, तो इसकी price हो सकता है इससे ज़्यादा हो. Low demand हो तो हो सकता है इससे थोड़ी कम हो, ठीक है? या अगर मान लो demand, like suppose this product बिकम्स ऑब्सोलीट आफ्टर 10 ईयर्स, सो इसकी वैल्यू क्या होगी? शायद हो सकता है 100 भी ना हो, ठीक है? तो डिपेंड करता है कि लाइक अबाउट योर परसेप्शन, लाइक वट वुड बी दी प्राइस ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट आफ्टर 10 ईयर्स, ठीक है? तो इसके लिए आप क्या कंसिडर करते हो, दैट इज कॉल्ड, इसको हम मैथड बोलते हैं, दैट इज कॉल्ड इंडेक्स नंबर. इंडेक्स नंबर दैट मीन्स बेसिकली यू नीड टू कंस्ट्रक्ट द इंडेक्स नंबर. यू नीड टू कंस्ट्रक्ट द इंडेक्स नंबर बाय अप्लाइंग एन अप्रोप्रिएट मेथड. हम यहाँ पर अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे कि वी विल सी लाइक देर आर मैनी मैथड्स टू कंस्ट्रक्ट इंडेक्स नंबर, बट अभी हम सिर्फ एक फंडामेंटल देख रहे हैं कि इंडेक्स नंबर की ज़रूरत क्यों होती है, ठीक है? बेसिकली ये कौन बनाता है, ये किसकी ज़रूरत होती है? देखिए, इंडेक्स नंबर like basically use everywhere, like suppose in the calculation GDP, suppose if we say like GDP of the next year would be suppose 9%, so how would we say? So on the basis of some base, like compare kaise karoge kuch basic leke, to base bhi kahan se aayega? Wo base aapne pehle banaya hoga, construct kiya hoga apne, jo ki uska bhi kuch previous base hoga, theek hai? To compare karne ke liye, like suppose if I say like एक पर्टिकुलर प्राइस का प्रोडक्ट जो है, इट की प्राइसिंग ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, एंड आपको उसका परसेंटेज देखना है, ठीक है? तो कंपेयर किससे करोगे? प्रीवियस ईयर से करोगे, ठीक है? प्रीवियस ईयर का प्राइस उसके भी प्रीवियस ईयर से कंपेयर करोगे, राइट? तो यहाँ पर आप क्या करते हो कि ताकि आप जो कंपेयर कर सको प्राइस से, कि हाउ द प्राइस बेसिकली फ्लक्चुएटिंग ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, राइट? तो वो किसके हेल्प से करते हो आप? विद द हेल्प ऑफ इंडेक्स नंबर, राइट? इसको देखिए, हर जगह यूज होता है. Like it may be used for the calculation of the economy, like just an example, the GDP, ठीक है? RBI की monetary policy भी इस पर depend होती है, because inflation rate यहाँ पर आ जाता है आपका, right? ऐसे ही जो normal जो households होते हैं उनको देखना होता है, like inflation के हिसाब से जो है घर का जो खर्चा कैसे करना है, saving किस तरह करनी है, कहीं investment करना है तो किस तरह करना है, right? Means you can say that this whole index number basically depends on our surroundings. हमारे सराउंडिंग्स में हैं
and we are totally dependent on this particular concept. That is called index number, right? So देखिए index number को अगर हम बोलें like in a proper definition form, so जैसे मैंने आपको क्या बताया था, it basically tells the change of a particular variable. जैसे मैंने example बताया product of a variable, product क्या एक variable हो गया, तो उसका वो कितना change हो रहा है, like how this particular product, how the price of the particular product varies over a few time, that is called index number. ठीक है, सो इसको हम अगर एब्सोल्यूट अगर डेफिनेशन के टर्म में देखें तो क्या बनता है, दैट इज इंडेक्स नंबर आर डिवाइसेस फॉर मेजरिंग डिफरेंसेस इन द मैग्नीट्यूड ऑफ अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड वेरिएबल, राइट, ताकि आप इसको इजीली कंपेयर कर सको. लाइक सपोज यू हैव, इफ यू वांट टू कंपेयर द प्राइस ऑफ द प्राइस ऑफ टू प्रोडक्ट्स कंपेयर करना चाह रहे हो, ठीक है, सो उसमें भी आपका इंडेक्स नंबर काम आता है. ठीक है, मीन्स किसी का प्राइस बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है, किसी का प्राइस बहुत कम हुआ है, तो आप स्टडी करते हो कि इसका प्राइस इतना कम क्यों हुआ, इसका प्राइस इतना ज़्यादा क्यों हुआ, ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं या ऐसे कौन से पैरामीटर्स हैं जिनकी वजह से इसमें के प्राइस में डिफरेंसेस आ रहे हैं. ठीक है, सो इंडेक्स नंबर स्टैटिस्टिकल के हेल्प से हम जो है इंडेक्स नंबर को कंसिडर करते हैं, राइट. सो जैसे देखो मैंने आपको बता दिया यूज़ देखिए क्या क्या होता है, दे बेसिकली हेल्प इन फ्रेमिंग दी सुटेबल पॉलिसीज, चाहे वो कोई गवर्नमेंट हो. ठीक है, लाइक सपोज इफ यू आर हाउस होल्ड, अगर आप फैमिली मेंबर हो तो ऑब्वियसली आप भी कुछ अपनी पॉलिसी बनाते हो, लाइक व्हाट वुड यू डू इन फ्यूचर, कैसे करियर बनाओगे. ठीक है, ऐसे गवर्नमेंट देती है लाइक विद रिस्पेक्ट टू देयर रेवेन्यूज एज वेल एज विद रिस्पेक्ट टू देयर एक्सपेंडिचर, तो उनकी पॉलिसी आगे क्या होना चाहिए, राइट. बेसिकली एज वेल एज इंडेक्स नंबर बेसिकली रिवील्स द ट्रेंड एंड टेंडेंसी. Like suppose if I say like in today's scenario stock market at highest point, ठीक है, तो मैं क्या बोलूँगा, दैट इज़ अ अपवर्ड मूवमेंट इन द स्टॉक मार्केट. ठीक है, तो अपवर्ड मूवमेंट कैसे कहूँगा मैं, बिकॉज आई हैव कंपेयर्ड द टूडेज मार्केट विद द प्रीवियस मार्केट विद द प्रीवियस ईयर मार्केट. ठीक है, तो इसलिए कह रहा हूँ कि वो हाईएस्ट पॉइंट पे, तो वो कैसे बता रहा हूँ मैं, विद द हेल्प ऑफ इंडेक्स नंबर, क्योंकि मैंने वहाँ पर कुछ बेस लेके चलेगा तो उसकी तो कह रहा हूँ, अदरवाइज मैं पता ही नहीं पाता. ठीक है, देन आपका अब क्वेश्चन आ रहा होता है लाइक व्हाट आर दी प्रॉब्लम्स अराइज व्हाइल कंस्ट्रक्टिंग दी इंडेक्स नंबर. बिकॉज देखिए जैसे मैंने देखा आप पैरामीटर्स लेके लाइक इन्फ्लेशन, डिमांड एंड प्राइस, डिमांड एंड सप्लाई, आके देखिए बहुत सारे आपके जो है होते हैं. लाइक सपोज मैंने बोलूँ सपोज दो प्रोडक्ट हैं लाइक सपोज ए एंड बी, एंड इफ आई वॉन्ट टू कंपेयर द प्राइस फ्लक्चुएशन इन दिस प्रोडक्ट्स ओवर पीरियड टाइम. मैंने मान लीजिए 5 ईयर्स का डेटा ले लिया. ठीक है, अब मान लीजिए इसका प्राइस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, इसका प्राइस इतना कम इतना बढ़ रहा है बट नॉट एट द एज कम्पेयर टू प्रोडक्ट ए, इतना राइज नहीं हो रहा, राइट, तो क्या मेरी इंडेक्स नंबर की कैलकुलेशन इसके अलग होगी या इसकी अलग होगी. भाई हो सकता है ये प्रोडक्ट आपस में रिलेटेड ना करते हो सकता है इसके वेट्स कुछ और होते हों, इसके वेट्स कुछ और होते हों, तो हम इसके डिफरेंट वेट्स ऐसे लेने बने जो सेम हो, बिकॉज कंपेयर कब करोगे, जब दोनों के बेस सेम होगा, बेस सेम है दैट मीन्स दोनों के वेट सेम होना चाहिए, तो आपका वेट्स भी सम सेम होना चाहिए, राइट. देन एक और क्या हो सकता है, आपको देखना पड़ेगा कि आपका लाइक बेसिकली पर्पस क्या है, पर्पस अगर फुलफिल हो रहा तो भी तो कंपेयर करवाओगे तो नहीं कर पाओगे. देन यू नीड टू चूज दी एवरेज मेथड, अप्रोप्रिएट एवरेज मेथड एज वेल एज यू नीड टू चूज दी अप्रोप्रिएट वेट्स, राइट. देन अभी हम जो फॉर्मूला पढ़ेंगे उसमें देखना पड़ेगा कि मोस्ट सुटेबल मेथड क्या होगा, राइट. चलिए नाउ कम टू दी आर नेक्स्ट प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू, हम देखेंगे लाइक हाउ डू वी बेसिकली कंस्ट्रक्ट दिस इंडेक्स नंबर, राइट. सो लेट्स गिव एन हेडिंग मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्टिंग इंडेक्स नंबर.
देखिए, देखा जाए तो इसी के बेसिकली मेजर जो दो हैं वो दो हैं। फर्स्ट वन इज दैट इज अनवेटेड इंडिसेस, अनवेटेड इंडिसेस, एंड द सेकेंड वन वी हैव दैट इज वेटेड इंडिसेस। Right, and then we have the sub methods under these two. इसमें आपको देखिए पहला मेथड क्या रहेगा अनवेटेड में, दैट इज सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। एंड द सेकेंड वन वी हैव दैट इज सिंपल एवरेज ऑफ रिलेटिव। अगेन वी हैव टू मोर मैथड्स इन अंडर वेटेड इंडिसेस। द फर्स्ट वन वी हैव वेटेड एग्रीगेटिव, एंड द सेकेंड वन वी हैव वेटेड एवरेज ऑफ रिलेटिव। ठीक है, बहुत सिंपल है, आपको बस देखना है कि नाम पकड़ो और करो। जैसे देखिए पहला हम करेंगे दैट इज अनवेटेड इंडिसेस नंबर, ठीक है, एंड इसमें फर्स्ट ऑप्शन करें दैट इज दिस सिंपल एग्रीगेटिव। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए हम पहले मेथड क्या कर रहे हैं, दैट इज सिंपल एग्रीगेटिव। देखिए बहुत ईजी है, देखिए हम क्या बना रहे हैं दैट इज हम क्या कंसिडर कर रहे हैं इंडेक्स नंबर, ठीक है। तो इसका हमें क्या चाहिए था, देखिए यहाँ पर हम यहाँ बेसिकली क्या कंसिडर कर रहे हैं इंडेक्स नंबर कर रहे हैं, तो इसमें हम क्या कंसिडर कर रहे हैं दैट इज प्राइस इंडेक्स। प्राइस इंडेक्स हमें कैलकुलेट करना है, कैसे करना है बहुत सिंपल है। देखिए P01 हमें निकालना है, कैसे निकालना है, समेशन ऑफ P1 डिवाइड बाय समेशन ऑफ P0 डिवाइड बाय मल्टीप्लाई बाय 100। वेरी सिंपल है, देखो आप करंट ईयर का प्राइस जो है कंपेयर कर रहे हो किससे, प्रीवियस ईयर के, तो करंट ईयर प्राइस दैट इज समेशन ऑफ P1, बेस के ले रहे हो आप समेशन ऑफ P0 मल्टीप्लाई बाय 100 बिकॉज परसेंटेज फॉर्म में आएगा। राइट, बहुत सिंपल है, देखिए मैंने ऐसा बोला था। चलिए इसका हम फर्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि आपको इससे बेटर और क्लियरिटी हो जाए। दी फर्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम दी फॉलोइंग डेटा कंस्ट्रक्ट एंड इंडेक्स फॉर द ईयर 2020 टेकिंग 2019 एज बेस ईयर। सो डेटा है आपके पास दैट इज द कॉमोडिटी वी हैव दैट इज 5 एंड वी हैव द डिफरेंट प्राइसेस। सो देखिए इसको कैसे करना है आपको, बहुत सिंपल है। देखिए तो देखिए इसको कैसे करना है, कॉमोडिटीज लिखी हुई है ए बी सी डी ई, प्राइसेस गिवन है फॉर 2019, तो ये करेगा आपका बेस ईयर दैट इज P0, देन वी हैव प्राइसेस फॉर 2020, तो वो क्या रहेगा आपका प्राइस फॉर करंट ईयर दैट इज P1, ठीक है। देखिए फॉर्मूला क्या है आपका, समेशन ऑफ P1 डिवाइड बाय समेशन ऑफ P0 मल्टीप्लाई 100। तो आपको क्या करना है, बस टोटल करना है, द टोटल ऑफ समेशन ऑफ P0 दैट वुड बी 300, देन समेशन ऑफ P1 वुड बी 360, दैट्स इट। नाउ सिंपली पुट दिस फिगर्स इनटू फॉर्मूला, 360 डिवाइड बाय 300 मल्टीप्लाई बाय 100 दैट इज इक्वल्स टू 120, दैट्स इट। सो देखिए 120 क्या मान क्या शो करता है, दैट मीन्स दिस मीन्स दैट कंपेयर टू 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 2019 इन 2020 देर इज अ नेट इंक्रीज इन द प्राइसेस ऑफ द कमोडिटी, राइट, टू द एक्सटेंट ऑफ 20%, राइट। सो इसको आपको इस तरीके से आपको इसको क्या करना है, इंटरप्रेट करना है, राइट। सो ये आपका फर्स्ट मेथड था। नाउ लेट्स मूव ऑन टू आर सेकंड, पहले देखते हैं इससे रिलेटेड कोई और अच्छे क्वेश्चन है या नहीं है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 2 भी देखते हैं।
For the following given data given below, calculate the index number by taking 2011 as बेस. तो देखिए डेटा गिवन आपको ईयर गिवन है 2011 से लेकर 2019 तक, एंड आपको पीरियड ऑफ क्यूमिटी गिवन है. पहले आपको क्या करना है, हम पूछ रहे हैं कि हमें करना है क्योंकि इंडेक्स नंबर फर्स्ट डेटा की पहले 2011 को आप बेस ईयर लेके चलो, पहले आप 2000 बेस ईयर लेके चलो. देन सेकेंड पूछ रहा है कि 2018 को बेस ईयर लेके चलो. एंड देन थर्ड पॉइंट में क्या बोला हुआ है, 2011 से लेकर 2013 तक हमें बेस ईयर लेके चलना है. ठीक है, थोड़ा आपको कन्फ्यूजन लग रहा होगा कि सर बेस ईयर कैसे कैसे चीज़ें हैं. देखिए बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है. कैसे करना, देखिए देखिए अगर हम कर रहे हैं टेकिंग 2011 एज बेस ईयर, ठीक है, ईयर गिवन आपको, प्राइस गिवन है, हम लोग क्या करना है इंडेक्स नंबर कैल्कुल कंसिडर करना है बाय टेकिंग 2011 एज बेस ईयर. ठीक है, देखिए आपको पता है कि देखिए प्राइस इंडेक्स कैसे निकालते हैं हम, P1 डिवाइड बाई P0 मल्टीप्लाई बाई 100. भाई हम तो यही फॉर्मूला लेके चल रहे हैं अपने, तो यही लेके चलेंगे, चेंज नहीं करना इसको आपको. ठीक है, बस किस तरह करना आपको बेस ईयर डिलिंग नंबर, कि बेस ईयर हमारा क्या है. जैसे कि बेसिक ईयर क्या है, 2011 है, तो देखिए फर्स्ट में क्या होगा आपका, देखिए फर्स्ट में तो आपका 100 ही आएगा सेम. सेकेंड में क्या होगा, देखिए क्या हो जाएगा आपका 5/4 मल्टीप्लाई बाई 100 इक्वल्स टू 125. नेक्स्ट क्या होगा देखिए, 6/ डिवाइड में करना आपको 4. क्यों, वो इसलिए क्योंकि हम 2014 को हम बेस ईयर लेके चल रहे हैं. ठीक है, तो आपको क्या करना है, सब में जो सिर्फ से 4 से डिवाइड करना है आपको, और कुछ नहीं करना. 7/4 मल्टीप्लाई बाय 100, 8/4 मल्टीप्लाई बाय 100, 10/4 मल्टीप्लाई बाय 100, 9/4 मल्टीप्लाई बाय 100, 10/4 का सीन आएगा दैट इज 215, देन 11/4 मल्टीप्लाई बाय 100 275, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना है. ठीक है, तो ये था आपको आपका दैट इज कंस्ट्रक्टिंग इंडेक्स नंबर बाय टेकिंग 2011 एज बेस ईयर. नेक्स्ट अब आपका क्या बेस ईयर चेंज हो गया, अब बेस ईयर क्या होगा 2018 हो गया. तो देखिए इसमें हम कैसे करेंगे कैलकुलेट, देखिए क्या होगा आपका फोर 2011 क्या होगा, होगा 4 डिवाइड बाय बेस ईयर क्या लेके चल रहे हो आप 2018, तो उसका देखिए 4/10 हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल्स टू 40, देन 5/10 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल्स टू 50, 6/10 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल्स टू 16, 7/10 मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल्स टू 17, 8/10 मल्टीप्लाई 100 इक्वल्स टू 18, 10/10 मल्टीप्लाई 100 इक्वल्स टू 100, 9/10 मल्टीप्लाई 100 इक्वल्स टू 19, दिस वुड इज द सेम, देन 11/10 इंटू 100 इक्वल्स टू 110. वेरी सिंपल, सिंपल है, मैंने वो था सब इजी है, बट द थिंग इज दैट यू नीड टू लाइक लर्न द लाइक विच मेथड यू आर गोइंग टू अप्लाई. आपके आपका टेकिंग 2011 टू 13 एज बेस ईयर, अब इसमें क्या करना है आपको, यू जस्ट सिंपली नीड टू कैलकुलेट द एवरेज. किसका आपको एवरेज ना है 2011 का, 12 का एंड 13 का. सो देखिए 11 का देखिए प्राइस कितना है 4, 12 का कितना है 5, 13 का कितना है 6. जस्ट टेक द एवरेज दैट इज इक्वल टू 5, दैट्स इट. तो सब में क्या करना है आपको, डिवाइड बाय 5 करना है, दैट्स इट. और कुछ नहीं करना है. ठीक है, सो दिस इज द वे ऑफ कैलकुलेटिंग द नेक्स्ट नंबर बाय टेकिंग डिफरेंट बेस ईयर, राइट. चलिए
Now we have the second another method, that is अभी हम कौन सा मेथड करने वैसे देखा जाए तो अनवेटेड अनवेटेड हमने पहले कर लिया, दैट इज सिंपल सिंपल मेथड, ठीक है, सिंपल एवरेज मेथड। अब हम क्या करें, सिंपल लिखे तो मेथड सिंपल एवरेज ऑफ प्राइस रिलेटिव मेथड, ठीक है। अभी हम इसको कर रहे हैं, देखिए नाम से सजेस्ट है। देखिए पहला हमारा टॉपिक क्या, देखिए अगर आप देखिए हमारा क्या था मेथड, क्या था सिंपल एग्रीगेटिव। तो देखिए हमें क्या था इसमें पढ़ने का, था प्राइस इंडेक्स में था कैसे था, समेशन ऑफ P1 डिवाइडेड बाय समेशन ऑफ P0 मल्टीप्लाई बाय 100, ऐसे क्या था। अब यहाँ पे कर रहा है सिंपल एवरेज ऑफ, एवरेज हमने किसका, प्राइस रिलेटिव मेथड का। देखिए प्राइस रिलेटिव हमने मेथड पहले कर लिया, सिंपल एग्रीगेटिव को हम प्राइस रिलेटिव मेथड बोल रहे हैं, बट यहाँ पर क्या सिंपल एवरेज, किसका एवरेज लेना आपको, सिंपल एग्रीगेटिव का। तो देखिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, देखिए नाम से ही आपको करना है, दैट इज P01 इक्वल्स टू P1 डिवाइड बाय P0 मल्टीप्लाई 100। ये क्या आपका प्राइस रिलेटिव है, इसका समेशन करो डिवाइड बाय एन एन करो, क्यों करा, क्योंकि हमें क्या निकालना है एवरेज, एवरेज ऑफ प्राइस रिलेटिव मेथड, वही तो करा मैंने और तो कुछ करा नहीं मैंने आपको, सिंपल एवरेज ऑफ प्राइस रिलेटिव मेथड, ठीक है, काफ़ी इजी है। चलिए इससे रिलेटेड हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर थर्ड। कंस्ट्रक्ट एन इंडेक्स फ्रॉम द फॉलोइंग डेटा गिवन बिलो बाय एवरेज ऑफ रिलेटिव मेथड यूजिंग, देखिए बता दिया हमें। अब हमें इसमें भी दो मेथड है, एक आपका अर्थमेटिक मीन और एक आपका ज्योमेट्रिक मीन, ठीक है, जी है, घबराने वाली कोई बात नहीं है, जी है। देखिए कैसे करना है, देखिए कैसे करना है, हम पहले मेथड कहते थे एवरेज मीन। सो कमोडिटी गिवन आपको ए बी सी डी ई, प्राइस गिवन आपको दो ईयर का 2019 एंड 2020। सो 2019 दैट इज द बेस ईयर एंड 2020 इज द करंट ईयर। सो हमें क्या करना है, वी जस्ट सिंपली नीड टू कैलकुलेट द फर्स्ट, दैट इज प्राइस रिलेटिव, एंड यू नो वेरी वेल हाउ टू कैलकुलेट प्राइस रिलेटिव, दैट इज P1 डिवाइड बाय P0 मल्टीप्लाई बाय 100। सो पहले हम क्या करेंगे, प्राइस रिलेटेड निकालेंगे फॉर ईच कमोडिटी। सो कैसे निकालें, देखिए P1 डिवाइडेड बाई P0 दैट इज 70/50 मल्टीप्लाई बाई 100 विच वुड बी इक्वल्स टू 140, देन 150, देन 112.5, देन 109.1 एंड देन 100, राइट। देखो देखिए हम मेथड कौन सा कर रहे हैं, दैट इज सिंपल एवरेज ऑफ प्राइस रिलेटिव मेथड। तो हमें एवरेज निकालना है इसका, तो क्या करेंगे, पहले हम इनका टोटल कर लेंगे, दी टोटल वुड बी 611.6, ठीक है। तो क्या करना है हमें, फॉर्मूला में क्या करता है हमें क्या करता है, प्राइस रिलेटिव का हमें क्या करना है, एवरेज निकालना है। तो बस इसका हम एवरेज निकाल लेंगे, सिंपली डिवाइड बाय 5, दैट इज इक्वल टू 122.32, दैट्स इट, सिंपल है। देखिए क्या मेथड अप्लाई कर रहे हैं, कौन सा मेथड क्या कर रहे हैं, सिंपल एवरेज ऑफ प्राइस रिलेटिव मेथड, पहले प्राइस रिलेटिव निकाल लो उसका एवरेज निकाल लो, दैट इज दैट्स इट। तो ये एवरेज मीन हो गया। नेक्स्ट वन दैट इज वी हैव दैट इज ज्योमेट्रिक मीन। ज्योमेट्रिक मीन क्या करना आपको, आपको करना है यहाँ पर पी वैल्यू लिखनी है, तो पी वैल्यू क्या है, वही सेम जो भी हमने निकाला दैट इज प्राइस रिलेटिव। कैसे करना, देखिए पहले मैं ये चीज़ सारी वैल्यूज कॉपी कर लेता हूँ, देखिए कैसे करना आपको, 140, 150, 112.5, 109.6 एंड दी 100, ठीक है। देखिए ज्योमेट्रिक मीन में देखिए फॉर्मूला बनता क्या है, पहले वो देखिए आपका कैसे निकालना होता है, P01 इक्वल टू एंटी लॉग निकालना है, किसका, सिग्मा लॉग पी डिवाइडेड बाय एन, ये करना है, ठीक है। तो क्या करना है आपको, देखिए लॉग लेना है किसका, पी का, तो हमें लॉग निकालना पड़ेगा, लॉग पी, ठीक है। तो आपको पता ही लॉग टेबल से कैसे निकालते हैं, तो 140 का आपका देखिए लॉग वैल्यू कितना है, 2.3
1461, then 2.1761, then 2.0512, 2.0378, and then 2, right? Total करेंगे इसका, so we will get 10.4112, right? So बस हम सारी वैल्यूज को हम फॉर्मूले पुट करेंगे. एंटी लॉग किसका लेना है? सिग्मा ऑफ लॉग पी कितना है? दैट इज 10.4112 डिवाइड बाय 5. ठीक है, तो इसकी जो एंटी लॉग की जो वैल्यू निकालोगे वो किसकी निकालोगे? 2.0822, एंड दैट वुड बी इक्वल्स टू 120.9. ठीक है, तो देखिए आपकी अरिथमेटिक मीन से वैल्यू कितना थी? 122.32, एंड ज्योमेट्रिक मीन से कितना है? 120.9. सो दिस इज मोर द सेम, बट ऐसे ही आपका आएगा. ठीक है, डिफरेंट आएगा बट क्लोज होगा, राइट? सो दिस इज द वे ऑफ कैलकुलेटिंग द सिंपल एवरेज ऑफ प्राइस रिलेटिव मेथड. ठीक है, चलिए अब हम कर रहे हैं, दैट इज अगर आप देखिए, हमने देखिए क्या पढ़ा था, हमने अनवेटेड इंडेसेस हमारे हो गए, सिंपल भी हो गया, सिंपल एवरेज ऑफ रेट. अब बात कर रहे हैं हम वेटेड इंडेसेस की. ठीक है, तो वेटेड इंडेसेस में देखिए फर्स्ट आपका वेटेड एग्रीगेटिव एंड देन वेटेड एवरेज ऑफ रिलेटिव. ठीक है, तो पहले आप बात करते हैं हम वेटेड एग्रीगेटिव की.